बाल टुकना बड़ा औखा भरावा हो लाने कहते रोटी नहीं लभनी जो तक बाल टुक ना लिया इस वास्ते बाल टुकन दिया भाई। बाल टुक ले जावांगे घर हांडी पकेगी फिर साल रोटी खावांगे। इस बार कहना जनानी ने खिदमत कराया करो। टोक के ले जाना है तक लाइट नहीं आई डंगर पट्ठे पकड़ के पाने बाल टोक लिए। साढ़े घर भाई गैस नहीं है इस वास्ते बालन ले जाने अग ला के लकड़ियाँ ला के फिर बालन टुकते हैं। साड़ी रोटी पकती है। भरावो मेरी वीडियो चंगी लगे तो मेरे चैनल सब्सक्राइब लाइक और शेयर मारा कमेंट भी कर दिया करो। माँ प्यो की खिदमत कराया करो माँ प्यो रख लग्या करो। काबूरी सही बनने रखी लड़ा गई है लो निक्का भाई आया बिना लैट तक नहीं आई है। अब्बा भी आ गया वेखन दिया मुंडा बाल टुकन दिया अब्बे ने लड़ना आ गए ये सारा मैं ही टुकिया। हाँ जी उत्थे लिया चला टुकना माड़ा लेना खाली केड़ी छावनियां रह गई बू खाली केड़ी छावनियां रह गई सारी छावनियां तो ये उधर छावनियां कोई नहीं अब किधर चल रहा है। हां जी किधर इधर चलना किसे दा लो सरकार सोना लाइट आ गई है पट्ठे कुतर लग गया भाई ते मैं बालन टुकला घर वास्ते। एक निक्का लिया वाला ये पखा लग्या होंदा है ओदी मुसीबत बड़ी है निक्का निक्का बालन करना पैंदा तां जाके चलदा हो दूजे चूल्हे होने पेंडू चूल्हे जिद्दी मरी लकड़ ला दो बड्डी ला दो निक्की ला दो। कड़क दो कर लिए गिला बालन सड़ जाता है इंज करके
सोने सानू बालन लभ गया आ ढेर लग्या होया इत्थे इहनूं चुक के जाने उत्थे उत्थे जाके इहनूं टुकदे आ टुक के घर लग जाने ठीक है वीरो। कनक स्टाला हरा भरा काम माशाल्लाह लग्या होया हर शा ऐ सरों लगी हुई है सारे पैली दे आले ना बाल लगी सी डेमो दी ते कोई लोकां ने नाल कनक लांदे जां मूंजी लांदे ने साड़ दिंदे हाँ सड़ गए हुण उगण डे ने माशा तोड़ लगे हुए ने नाल सफेदियां नाल विच लैमन लग्या होया सारा। लो सोने मैं ना हुण बालन ते इंशाअल्लाह फिर बनाने वीडियो ठीक है। इन्हां दे निक्के निक्के हुंदे मां मर गई सी बेचारियां दी जगी लो जनाब बालन गया मुक बड़ा औखा बालन टुकना भाई बालन ना चुक के ले घर जानी रोटियां दी बालन आना तो हांडी पकनी है कहते थां इतने केड़ा होटल है भाजी हाँ जी यार मौजा ने होटल होंगे ने पक्की पकाई जाती है बालन ले जाना है जी सब्जी देनी जाके जाके हांडी ला पकती है। घंटा हो गया बालन टुकने काफी टाइम हो गया होना। लो सरकार अज का ब्लॉग खत्म होया इंशाअल्लाह कल नए ब्लॉग मिलांगे जिंदे रहो वसदे रहो अल्लाह हाफिज़। लो सरकार इन्ना को बालन टुकया है पांडा होई कोई नहीं 2 घंटे हो गए बड़ा काम मुका जी चलो ठीक है पांडा चुक के लिए बालन दी चले हम घर घर शाम पै गई है घर जा सिटते हैं हम जाके घर सूरत हाल ने की बनया होया है ठीक है चलो ठीक है जी अल्लाह हाफिज़।
ਲੋ ਸੋਹਣੇ ਮੈਂ ਘਰ ਦੇ ਨੇੜੇ ਲੱਗ ਗਿਆ ਤੇ ਜਾਣ ਦਾ ਟਾਈਮ ਹੋ ਗਿਆ, ਜਾਣ ਹੋਣ ਲੱਗੀ ਏ। ਤੇ ਦੇਖ ਲਿਓ ਬੜੀ ਦੂਰੋਂ ਆਉਣਾ ਪੈਂਦਾ, ਡੇਰਾ ਬੜੀ ਦੂਰ ਹੈ ਮੇਰਾ। ਲੋ ਸਰਕਾਰ ਮੇਰਾ ਘਰ ਆ ਗਿਆ। ਘਰ ਦਾ ਬੂਹਾ ਜੀ ਅੰਦਰ ਵੜਨਾ ਪੈਣਾ। ਜਾ ਗਏ ਅੱਜ ਆ ਚੁੱਲ੍ਹੇ ਦਾ ਅੱਗ ਬਾਲੀ ਹੈ। ਅੱਗੇ ਆ ਜਾਈਦਾ, ਲੈਟ ਕੋ ਨਹੀਂ ਹੈ ਇਸ ਵਾਸਤੇ। ਠੀਕ ਹੈ ਜਨਾਬ, ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼।